नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल कॉमेडी का धमाका। वीर सिंह, हम तुम्हें देख कर के हैरान नहीं हुए हैं और ना ही परेशान हुए हैं। हम तुम्हें मारेंगे और ज़रूर मारेंगे, लेकिन वो गोली हमारी होगी, वो लोग हमारी होगी और वो बंदूक भी हमारी ही होगी। और हाँ, रही बात सांप और बिच्छुओं की, तो ये हमें काटती नहीं बल्कि बाजू से रेंग जाते हैं। और चड्ढा समझाओ उसे, ऐसे हथियार बाजार में बहुत बिकते हैं, लेकिन इन्हें चलाने के लिए जिगर होना चाहिए। वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिकता। मर्द उसे खुद लेकर के पैदा होता है, और ये 2.5 किलो का हाथ जब किसी पे पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उड़ जाता है। बोलो, तुम्हें पता है अपने हिंदुस्तान के कुत्ते इतने कमजोर क्यों हो गए हैं? क्योंकि मैं इन सरों का खून पी चुका हूँ, और अब मैं कलेक्टर जा रहा हूँ। वहाँ के सारे कुत्तों का खून पियूंगा। कुत्ते कभी नहीं, मैं तेरा खून पी जाऊंगा। बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। तो ये धर्मेंद्र जी थे। इसके बाद में मुकेश खन्ना कि इस दुनिया में कैंसर का इलाज तो है, लेकिन प्यार का कोई इलाज नहीं होता है। कि जब शेर बूढ़ा हो जाता है तो चूहे भी उसकी मूंछों के साथ खिलवाड़ करने लगती है। छोटी छोटी मगर मोटी बातें। इसके बाद में राजपाल यादव, अरे अभिषेक भैया आपने शादी कर ली? अरे तुम्हारी कसम, हम क्या बताएं, इतनी ज़्यादा हमको खुशी हो रही है, ऐसा लगता है डांस कर करके खुदकुशी कर ले। मेरे रंगीले रतन, मेरे जिगर छल्ले, जो भी आता है साला घंटे की तरह बजा के चला जाता है। हमको क्या घंटा समझे हो? आओ सालो मारो। इसके बाद में शाहरुख खान, एक लड़की थी दीवाने सी, एक लड़के पे वो मरती थी। चोरी चोरी चुपके चुपके चिट्ठियाँ लिखा करती थी, और जब भी मिला करती थी तो बस यही बोला करती थी, हे नॉटी गर्ल, नॉटी गर्ल, नॉटी गर्ल। इसके बाद में अक्षय कुमार, डोंट एंग्री मी। जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, जो मैं नहीं बोलता हूँ वो तो आप लोग समझ ही रहे होंगे। बाबू भैया इसको समझा लो, मैं जानता हूँ ये वीडियो बना रहा है, ये यूट्यूब पे डालेगा, और इसके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, नहीं तो मैं छोड़ूंगा नहीं। बाबू भैया इसको समझा लो। इसके बाद में अजय देवगन, तू आ गया है बापू। अरे दुनिया वालों ने देख तेरे करने का साथ क्या किया है। आओ सालो, देख लो बाहर, देखो मेरा बापू आ गया है। अरे हमें तो अपनों ने मारा, खैरों पे का अदब था। हमें तो अपनों ने मारा, खैरों पे का अदब था। फिर किसी भाई पे डूबी, जहाँ पे पानी कब था। मुझे मेरी सपना से चाहिए, मुझे मेरी सपना चाहिए। मैं अपनी सपना के बगैर जिंदा नहीं रह सकता हूँ। इसके बाद में सुनील शेट्टी जी, तमिल से लब लो, सुनील शेट्टी जी वालो। दिल वाले तो बहुत देखे हैं, लेकिन जो प्यार में पागल हो जाए, ऐसे दिल वाले को आज पहली बार देख रहा हो। इसके बाद में अरे शाही, अरे शोरमा भोपाली की आवाज निकालेगा। अरे मेरे घर में तो 2 ही लोग हैं, एक पे मैं और मेरा बेटा सोता है, और दूसरे का पता नहीं कौन सोता है। अरे कैसे दे दूँ? इसके बाद में और इसके बाद में हम आपको वॉइस सुनाएंगे नाना पाटेकर की। अच्छा है, आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने। अब ये मेरे भाई मुझे लटका देगा। हाँ, जुबान ऐसी बाहर आएगी, आगे बाहर आएगी, थोड़ी देर तक लटकता रहूंगा, फिर ये मेरा भाई मुझे नीचे उतारेगा। आप लोग चर्चा करते घर जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओगे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला तुम लोग की ज़िंदगी पर। तो ये नाना पाटेकर थे। इसके बाद में सैफ अली खान, यार वाह यार, क्या बात करते यार, वाह। एक तरफ सैफ यार, एक तरफ करीना यार, वाह कमाल करते यार। यार तुझसे तो अच्छा वो मेरा दोस्त था।
जो कम से कम पैसे तो लेता था लेकिन काम तो करता था यार। वाह। इसके बाद में आपको हम सुनाएंगे